एक घोंसले में एक चिड़िया अपने 3 नन्हे बच्चों के साथ रहती थी। एक दिन जंगल में आग लग गई। धुआं और लपटें पास आती देख चिड़िया घबरा गई, लेकिन हिम्मत नहीं हारी। वह तेजी से एक एक करके अपने बच्चों को चोंच में पकड़कर पास की नदी किनारे ले गई। खुद धुएं से जलन और थकान सहते हुए भी उसने बच्चों को सुरक्षित रखा। जब आखिरी बच्चा भी सुरक्षित पहुंच गया तो चिड़िया ने राहत की सांस ली। उसकी मां जैसी ममता और साहस ने उसके बच्चों की जान बचा ली।